आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि आप सब खैरियत से रहें। फर्स्टली आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। आज मैं आपको मिलवाऊंगी अपने छोटे भाई हसीब से। इसको कुकिंग का बहुत ही शौक है। तो आज मामा बनाने लगी थी फ्राई अरबी। तो ये कहते हैं कि मैं आज मामा की हेल्प करूँगा। तो ये आज आपको फ्राई अरबी बनाना सिखाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्राई अरबी बनाना। फ्राई अरबी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो अरबी, जो कि हमने धो के काट के अच्छी तरह से सुखा ली है। 2 टमाटर, 3 प्याज, लहसुन 1 गुट्ठी, हरी मिर्चें 5, 1 प्याली धनिया, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्राई अरबी बनाना। इन सब चीज़ों को मैं अच्छी तरह से गला लूँगी ताकि ये मसाला अच्छी तरह से बन जाए। आप चाहें तो इसको कूट के भी डाल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टमाटर, प्याज और लहसुन को मैंने अच्छी तरह से गला लिया है। मसाला हमारा रेडी हो चुका है। सबसे पहले हम अरबी को फ्राई कर लेंगे। फ्लेम मैंने ऑन कर ली है। पैन मैंने रख दिया है। इसमें अब हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ऑयल मैंने डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें अरबी डाल दूंगी। हसीब अरबी फ्राई कर रहा है। आपने अरबी को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। अरबी फ्राई हो रही है। इसको 5 से 10 मिनट लगेंगे फ्राई होने में। हसीब, आप कितने साल के हो? 11 ईयर का। और कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 4। अच्छा। अरबी फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसे निकालूंगी। ये मेरा सबसे छोटा भाई है मूसा। अब हसीब इसमें ग्राइंड किया हुआ जो मसाला मैंने बॉईल किया था उसको हसीब इसमें डाल देगा। मसाला हमारा फ्राई हो रहा है। अब मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्चें। अब मैं इसमें मसाले डाल दूंगी। आपने गरम मसाला और काली मिर्च का पाउडर बाद में डालना है। अब हम मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। मसाला अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसके अंदर अरबी डाल देंगे। अरबी डाल दी है। अब मैं इसको अच्छी तरह से 2 मिनट के लिए भून लूँगी। अब मैं इसको 2 मिनट के लिए दम पे लगा दूँगी। अरबी हमारी तकरीबन तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें काली मिर्च का पाउडर और गरम मसाला डाल दूँगी। अब मैं इसके ऊपर धनिया गार्निश कर लूँगी और हरी मिर्च। अरबी हमारी रेडी हो चुकी है और मैंने इसे डिश में निकाल लिया है। बहुत ही टेस्टी बनी है। बहुत ही टेस्टी बनी है। अगर आपको वीडियो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।